दोस्तों प्रभास की फिल्म प्रोजेक्ट के इस समय चर्चा का विषय बना हुआ है और फिल्म में प्रभास के साथ दीपिका पादुकोण मुख्य भूमिका में नजर आने वाली हैं और इस फिल्म का इंतजार फैंस भी बेसब्री से कर रहे हैं। और हाल ही में दीपिका पादुकोण का लुक प्रोजेक्ट के से रिवील किया गया था और अब ऐसे में मेकर्स ने फिल्म से प्रभास का लुक जारी किया है और प्रभास के लुक ने फैंस के दिलों की धड़कने बढ़ाते हुए उनकी सांसें थमा दी है। और प्रभास का ये लुक सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है और हर तरफ फैंस के लुक की चर्चा हो रही है। देखिए दोस्तों 19 जुलाई को प्रभास की अपकमिंग फिल्म प्रोजेक्ट के से उनके लुक को रिवील कर दिया गया था और बता दे कि वैजंती मूवीज ने अपने ट्विटर अकाउंट से फर्स्ट लुक को साझा किया है और इसे शेयर करते हुए इसके कैप्शन में लिखा गया है कि हीरो का उदय होता है और अब से गेम बदल जाता है। ये प्रोजेक्ट के से रिबेल स्टार प्रभास हैं, जो पोस्टर को प्रभास के ऑफिशियल इंस्टा हैंडल से भी शेयर किया गया है। देखिए फिल्म के पोस्टर में प्रभास दमदार लुक में नजर आ रहे हैं और पोस्टर में आप देख सकते हैं कि प्रभास के बाल बड़े हुए हैं और इस पोस्टर पर लोगों के ढेरों रिएक्शन आए हैं। एक यूजर ने पोस्टर पर कमेंट करते हुए लिखा है कि ये तो तोड़ेगा बाहुबली का रिकॉर्ड, तो वहीं कुछ ने फिल्म के VFX पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं और एक यूजर ने लिखा है कि इतना वीक पोस्टर कैसे बना सकते हैं प्रभास के साथ और थोड़ी मेहनत तो कर लेते। इस तरह से फिल्म को मिला जुला रिस्पॉन्स मिल रहा है। लेकिन दोस्तों प्रोजेक्ट के से प्रभास के लुक को ज्यादातर नेगेटिव ही रिस्पॉन्स मिल रहा है। साथ ही कुछ लोग तो प्रभास की प्रोजेक्ट के मूवी को आदि पुरुष मूवी के साथ कंपेयर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये कहीं एक और आदि पुरुष मूवी तो नहीं बनने वाली। अब दोस्तों देखना होगा कि प्रोजेक्ट के का टीजर जब आता है तो उसमें प्रोजेक्ट के वाले क्या दिखाते हैं और प्रभास को किस तरीके से प्रोजेक्ट करते हैं। बाकी दोस्तों आपको प्रभास का प्रोजेक्ट के का लुक अच्छा लगा या नहीं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं अलविदा, मिलता हूं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।